हेलो दोस्तों। तो कैसे आप लोग? क्या आप जानते हैं ऐसा कौन सा पशु है जिसके दूध की दही नहीं जमती? जी हाँ, जिसके दूध की दही नहीं जमती। चलो मैं बताता हूँ। एक ऊँटनी। एक ऊँटनी के दूध की कभी भी दही नहीं जम सकती। जी हाँ, ऊँटनी के दूध की दही नहीं जमती। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। थैंक यू।